अब बात करते हैं कि क्या ये एक अल्लाह का अजाब है इस्लामाबाद के लोगों पर, या कोई पैगाम है इस्लामाबाद के लोगों को, या हम सब पाकिस्तानियों को। जब हम ऐसी कुदरती आफात को देखते हैं तो दिल में सवाल आता है कि क्या ये एक अल्लाह का अजाब है। कुरान और हदीस में हमें यह सिखाया गया है कि बाजुकात आजमाइश आती है ताकि हम अपनी गलतियों पर गौर कर सके और तौबा कर सके। यह भी हो सकता है कि ये बारिश हमें कुदरती ताकत का एहसास दिलाती हो। ऐसे मौके पर हमें चाहिए कि अल्लाह से माफी मांगे, अपने अमाल का जायजा लें और एक दूसरे की मदद करें। मदद से